डॉक्टर साहब, 2 साल पहले मुझे बुखार आया था ना। हाँ आपने नहाने के लिए मना किया था। हाँ, मना किया था। यहाँ से जा रही थी, मैंने सोचा आपसे पूछ लूं, अब नहाना है या नहीं नहाना। सेना, हाँ आजकल तुम स्कूल क्यों कम आती हो? सर, आपने तो कहा था एक जगह बार बार जाने से इज्जत कम हो जाती है। ओहो, क्या बात है, आज तो बहुत खुश लग रहे हो। तुझे नहीं पता, मैं बैंक की ओनर बन गई। कौन सी बैंक की? पावर बैंक। डॉक्टर साहब, 2 साल पहले मुझे बुखार आया था ना। हाँ आपने नहाने के लिए मना किया था। हाँ, मना किया था। यहाँ से जा रही थी, मैंने सोचा आपसे पूछ लूं, अब नहाना है या नहीं नहाना। सेना यार, डॉक्टर ऐसा क्या लिखते हैं जो सिर्फ मेडिकल वाले ही समझ पाते? मैंने लूट लिया, अब तू भी लूट ले। मुर्गी अंडा देती है, गाय दूध देती है, तो चलो बच्चों बताओ ऐसी कौन सी चीज है जो वो दोनों देती है? सर, दुकानदार। बेटा, तुम्हें इंग्लिश आती है? हाँ सर, आती है। तो इसका इंग्लिश में करके बताओ, मैं तुझे मार दूंगा। इंग्लिश कई बार में, पहले हाथ तो लगा के दिखा। तुम्हारी अटेंडेंस बहुत कम है, तुम एग्जाम में नहीं बैठ सकते। कोई बात नहीं सर, मैं खड़ी खड़ी एग्जाम दे दूंगी। क्या सोच रहा है? कुछ नहीं, यही सोच रहा हूँ, मुझे तो कोई घास ही नहीं डालता। घास नहीं डालता? तू घास खाता है? तू जानवर है। मामू, कभी कहते हो सर दबा दो, कभी कहते हो हाथ दबा दो, कभी कहते हो पैर दबा दो, अब गला दबाने का मौका कभी मिलेगा? बच्चों, अगर इरादे मजबूत हो तो पत्थर में से भी पानी निकाला जा सकता है। उसमें कौन सी बड़ी बात है, मैं तो लोहे में भी पानी निकाल सकती हूँ। वो कैसे? हैंडपंप से। और भाई, सो रहा था क्या? नहीं, कोमा में था। अच्छा हुआ तुमने बचा लिया। आज तुम फिर लेट आए? सर, मैं पापा हॉस्पिटल में। तुम 4 महीनों से बोल रहे हो मेरे पापा हॉस्पिटल में, आखिर ऐसी कौन सी बीमारी है तुम्हारे पापा को? सर, मैं पापा को कोई बीमारी नहीं है, मैं पापा डॉक्टर है। भाई, हाँ, तेरे लिए 2 लाइन लिखूं? मेरे लिए 2 लाइन लिखो। ये लो भाई। अच्छा फरा, ये बताओ, एक टोकरी में 10 आम, 3 सड़ गए तो कितने बचे? 10। 10 कैसे? आम सड़ने के बाद थोड़ी ना केले बन जाएंगे। मेरी निगाह में वो शख्स आदमी भी नहीं जिसे लगा है जमाना खुदा बनाने। ओहो, मुझे देखने दे। आपके 3 दांत कैसे टूट गए? कि वो मेरी बीवी ने रोटी बहुत कड़क बनाई थी, लकड़ी की तरह।
ओहो, तो खाने से इनकार कर। वही तो किया था डॉक्टर साहब। मेरे पापा की डांट पड़ी तो बोला मम्मी को मुझे प्लीज जान दो। मेरे पापा की डांट पड़ी, मैं बोला पीले पीले प्लीज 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 जान दो। मेरा जीना मुझसे छीन ना लो, कभी कभी तो मिलता फ्रेंड से हूँ। मेरा जीना मुझसे छीन ना लो, न करो बेकी बेकी बातें प्लीज पैसे दो। मेरे पापा की डांट पड़ी।